हेलो बेटा। हिचकी आ रही है? हिचकी हर बार खाने के बाद हिचकी आती है बिट्टू को, और कभी कभी आती है। हाँ, ये देखो बेटा, धीरे धीरे, थोड़ा धीरे। हिचकी आ रही है, खेलू खेलू भी चल रहा है बिट्टू का साथ में, है ना? है ना? हिचकी का रीज़न क्या है, आप ही लोग बताओ। हाँ बेटा, देखो हिचकी परेशान करिए मेरे बिट्टू को। हाँ, नीनी भी आ रही है, नीनी भी आ रही है। हिचकी भी परेशान कर रही है। हाँ, देखो देखो। हाँ, कोई नहीं, थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा, तब तक खेल लो, फिर सो जाना, है ना? बाय बाय बोल लो, बाय बाय। हाँ, देखो देखो, हाथ से बाय बाय। हाँ।